तो आगे आप भी टाइपिंग का वीडियो सर्च करते करते और आपको एनटीपीसी की आपको टाइपिंग सीखनी है, ठीक है। तो अगर आप एकदम जीरो से हो, एकदम बिगिनर्स हो और आपको बिल्कुल भी नहीं आता टाइपिंग में, तो ये वीडियो आपके लिए है, क्योंकि मैं सभी चीजें बताऊंगा आपको, कैसे कीबोर्ड पे हाथ रखना है इस वीडियो में, कैसे आप सामने देखोगे और कैसे आपको टाइप करना है, सब कुछ बताऊंगा। अगर आप मेरे को फॉलो करते हो तो 1 महीने के अंदर आपकी 25 प्लस स्पीड आ जाएगी और 2 महीने के अंदर आप आराम से क्वालिफाई हो जाओगे, मान लो आप, तो ठीक है 35 प्लस स्पीड कर लोगे आराम से, और एक्यूरेसी भी आपकी 100% आ जाएगी, ठीक है। और विदाउट बैक स्पेस टाइपिंग करेंगे अपन, तो कैसे क्या करना है उसी को चर्चा में लेंगे आज हम, मतलब उसी के बारे में चर्चा करेंगे, कैसे कैसे आपको क्या क्या करना है, ठीक है। सबसे पहली बात मैं बता देता हूं आपको, जो एनटीपीसी की टाइपिंग होगी दोस्तों, वो स्क्रीन पे होगी और आपको एक तरीके से एक पैसेज मिलेगा, और पैसेज में क्या है दोस्तों, आपको 30 की स्पीड लेके आनी है, 10 मिनट का आपको टाइम ही रहेगा, 10 मिनट के अंदर आपको 30 की स्पीड लेके आनी है। कितनी दोस्तों? 30 की स्पीड लेके आनी है, और आराम से आप कर लोगे। आपका जो ये बैक स्पेस है ना, ये बंद रहेगा,